Welcome to my channel OP Electronics. EEPROM IC को प्रोग्रामर में इस तरीक़ा से लगाना है। जो नंबर 1 पिन है वो अप साइड पे आएगी और जो नंबर 8 पिन है डाउन साइड पे आएगी। अब पीसी पे चलते हैं, रीड राइट और अरेज का तरीका देखते हैं। स्मार्ट आईडी पर क्लिक करेंगे। सबसे ऊपर वाली ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और ओके पर क्लिक कर देंगे। ये चिप डिटेक्ट हो गई है। ये चिप का नंबर है, ये कंपनी का नाम है चिप की। यहाँ पर भी चिप का नंबर एंटर किया जा सकता है मैन्युअली। चिप को रीड करेंगे। डेस्कटॉप पर मैंने न्यू फोल्डर बना के रखा है, उसके अंदर इस फाइल को सेव करेंगे। अब जो चिप में डाटा है उसको अरेज करेंगे। अब जो डेस्कटॉप पर फाइल सेव की थी उसको सिलेक्ट करेंगे। फाइल को ऊपर से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ओपन पर क्लिक करेंगे। न्यू फोल्डर को सिलेक्ट करेंगे डेस्कटॉप पे। ये फाइल ओपन करेंगे। ये फाइल ओपन हो गई। अब दोबारा राइट पर क्लिक करेंगे। तो जो हमारी फाइल है आईसी में दोबारा राइट हो जाएगी। ये EEPROM आईसी है एलईडी टीवी का। किसी भी एलईडी टीवी के EEPROM आईसी को इस तरीक़ा से अरेज, राइट और फाइल को सेव किया जा सकता है। ये फाइल है 4 MB की। कोई इधर से भी ओपन पर क्लिक करके भी इसको सिलेक्ट किया जा सकता है। राइट पर क्लिक करेंगे तो ऑटो अरेज होगा पहले, उसके बाद फाइल दोबारा राइट हो जाएगी चिप के अंदर। ये प्रोग्रामर काफ़ी स्पीड से इसको अरेज और राइट करता है। RT809F से ज़्यादा इसकी स्पीड फास्ट है। दोबारा रीड पर क्लिक करेंगे। सॉरी, फाइल को दोबारा डिलीट कर देंगे। दोबारा रीड करके देखेंगे। जो डाटा राइट हुआ था वो दोबारा
सेव करेंगे। थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। किसी भी EEPROM /IC को राइट करने का ये तरीका है।